नमस्कार दोस्तों। तो आई होप मुझे बहुत ही अच्छे होंगे आप लोग। आपकी टाइपिंग की प्रैक्टिस भी बहुत ही अच्छी चल रही होगी केंद्रीय केवीएस जेएसए की। ठीक है। सो चलिए इस वीडियो में मैं एक टाइपिंग का मॉक टेस्ट देता हूँ केवीएस जेएसए का, क्योंकि अपनी टाइपिंग बहुत ही जल्द होने वाली है। रिजल्ट भी जल्दी आने वाला है। तो मैं टाइपिंग की जो वेबसाइट चूज कर दी है वो az-typing.com है। इस पर मैं अपनी टाइपिंग को करता हूँ। ठीक है। सो चलिए टाइपिंग नंबर 4 को स्टार्ट करते हैं। एंड जैसे मैं टाइपिंग कर रहा हूँ आपको भी ऐसे ही करनी है। टाइपिंग साउंड ऑन कर लीजिए बैकग्राउंड में, क्योंकि जब आप एग्जाम सेंटर में टाइपिंग देने बैठोगे तब वहां पर साउंड ऑन होगी। एंड जो है, तो चलिए ऐसे स्टार्ट करते हैं।
सो ये है मेरा रिजल्ट फाइनली। ये आप मेरी टाइपिंग स्पीड देख सकते हो। ग्रॉस स्पीड है 39.84 एंड एरर हटा के होगी 36.64 WPM। एंड इसमें जो है मैंने काफ़ी ज़्यादा एरर्स कर दिए हैं एंड बट मैं पास हो गया हूँ, उसमें दिखा रहा है फाइनली। एंड इसमें एक्यूरेसी नहीं दिखा रहा है, ठीक है। एरर परसेंटेज इसने 4 बताया है, तो एक्यूरेसी 96% होगी, है ना। एंड बस यार यही दिक्कत, थोड़ी सी टाइपिंग में मिस्टेक, कीवर्ड्स में मिस्टेक हो गई। तो मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि प्रैक्टिस करते रहो यार, आपकी टाइम टू टाइम सुधर सुधर जाएगी, ठीक है। बाकी ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आपका भी KBS की टाइपिंग है। एंड अगर कोई डाउट हो तो कमेंट में पूछ लेना यार, वरना टेलीग्राम ग्रुप की मैंने लिंक दे रखी है डिस्क्रिप्शन में, उस ग्रुप से भी ज्वाइन हो जाना। और ये दोस्त वीडियो भी अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, ठीक है।